अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना हाउस प्यारा हाउस राना जवाद अब्बास फिर से एक नए इंटरेस्टिंग व्लॉग के साथ हाजिर है। आज की वीडियो में स्पेसिफिकली हम 80,000 से लेकर 90,000 के अंदर जो बजट पीसी हमारे सामने मौजूद है, बिल्ड है बड़ी प्यारी, वो कवर करेंगे। आपने वीडियो लास्ट तक देखनी है और जिसने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल भी सब्सक्राइब कर ले। अस्सलाम वालेकुम उमर भाई। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आपका? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह परफेक्ट जी। किट बिल्ड बच्चों के लिए घर में बैठ के गेम भी खेल सकें और साथ साथ अपने घर स्कूल के काम भी कर सकें। अच्छा, सबसे पहले बताइए इसमें जो हम कंपोनेंट यूज़ करने जा रहे हैं वो सारे न्यू हैं? बिल्कुल जी, 100% जो हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं वो 90% जो हम लोग लेकर आ रहे हैं वो सारे के सारे इसमें न्यू है। वो हम आपको डिटेल के साथ बताएंगे, क्योंकि हम लोग यहाँ पर जो ग्राफिक कार्ड है वो हम लोग न्यू में यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि वो फिर बजट से ना काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली हो जाता है। एग्जैक्टली कॉस्टली। अच्छा, कुछ इसमें जो कंपोनेंट्स होंगे गाइस वो यूज़ में है, बाकी जो मोस्टली हैं वो न्यू में ही हैं। अच्छा, सबसे पहले बताएं कौन सा कंपोनेंट है, क्या प्राइस है? मदरबोर्ड की बात करते हैं, कौन सा मदरबोर्ड हम इसके अंदर यूज़ करना चाह रहे हैं? बेसिकली राना साहब, हम जो सबसे पहले यहाँ पर यूज़ करेंगे ना वो होगा इंटेल कोर i3 10 जनरेशन का ये प्रोसेसर है। ठीक है, ठीक हो गया। इस प्रोसेसर का जो है ना ये है कोर i3 10100। तो उसके बाद जो हम मदरबोर्ड की बात करेंगे, ये जो मदरबोर्ड है ये H410M HV3 है, जो कि ये जो मदरबोर्ड है राना साहब ये 11 जनरेशन को भी सपोर्ट करता है। 11 जनरेशन को भी सपोर्ट? हाँ जी, क्योंकि बाज़ हमने अभी मदरबोर्ड देखे हैं H410M में चिपसेट तो होती है लेकिन वो सपोर्ट कंपैटिबल नहीं होते, लेकिन ये एक वाहिद मदरबोर्ड है एंट्री लेवल में जो कि सपोर्ट करता है आपके 11 जनरेशन को भी। गाइस ये कोर i3 10 जनरेशन है। देखें अभी जनरेशन जो है 12th भी आ चुकी है, लेकिन पाकिस्तान में अभी वो भी नहीं आई, अब बस आने ही वाली है। बट ये 10 जनरेशन है, लेटेस्ट जनरेशन को इसको 11 जनरेशन आ गई है तकरीबन बस, लेकिन ये कि वो फिर थोड़ा सा कॉस्टली हो जाता है। ठीक है, इसके साथ मैं बताता चलो राना साहब, कोर i3 10 जनरेशन प्रोसेसर हो जाता है, H410M का मदरबोर्ड है, 128 GB की हमने इसमें NVMe रखी हुई है। NVMe जो स्लॉट होती है बेसिकली कार्ड होता है। ठीक है, हो गया, बहुत स्पीड होती है इसकी जी, फास्ट होती है। अच्छा, इसमें ना हमने फिर 500 GB की हार्ड ड्राइव है, यूज़ में आती है सर ये। ठीक है, हमने इसको उसके साथ पेयर किया है NVMe के साथ, ठीक है, ताकि आपके स्टोरेज का मसला ना बने। ठीक हो गया। और हमने इसमें फिर 600 वाट की 600 वाट की हमने पावर सप्लाई इसमें लगाई हुई है। हमारे पास 500 वाट में भी ऑप्शन अवेलेबल है। इसमें फिर हमने गीगाबाइट का ग्राफिक कार्ड की बात करते हैं जी। बहुत सारे लोग ग्राफिक कार्ड की वजह से इस बिल्ड को देख रहे होंगे। कौन सा ग्राफिक कार्ड है ये ग्राफिक कार्ड है गीगाबाइट का विंड फोर्स एडिशन है, GTX 952 GB। 952 GB व्यूअर्स मैं आपको बताता चलूँ कि 952 GB जो है आपके CSGO, वैलोरेंट, पबजी, GTA 5 जैसी जो गेमें हैं ये आराम से स्मूथली आपके चला लेते हैं। मैं खुद भी थोड़े बहुत गेमिंग करता रहता हूँ, ठीक है, CSGO पे तो मैं अराउंड 300 प्लस FPS में लो सेटिंग के ऊपर मैं लेता हूँ, क्योंकि जितने भी गेमर हैं वो ज़्यादातर लो सेटिंग पे खेलना पसंद करते हैं। ठीक हो गया इमरान भाई जी, कोई बात नहीं। गेमिंग से बात कर रहे थे? गेमिंग से? हाँ, गेमिंग से बात कर रहा था। हाँ, मतलब इस पे गेमिंग वगैरह हर तरह की परफेक्ट चलेगी? हाँ, इस पे आपकी जो नॉर्मल जो मतलब मोस्टली जो यूज़र खेलते हैं ना गेम, इस पे ऑलमोस्ट सारी गेमें चलती हैं। ठीक हो गया। मैं सारी नहीं कह सकता, लेकिन मोस्ट ऑफ द गेम्स इस पे चलती हैं, तो ये एक समवट बेटर ग्राफिक कार्ड है। गाइस ये डिपेंड्स ऑन योर बजट है। अगर आप ज़्यादा ग्राफिक कार्ड इससे बड़ा लेना चाह रहे हैं तो ऑब्वियसली वो बजट बढ़ जाएगा, फिर आप हाई लेवल की जो गेमिंग भी इसके ऊपर कर सकते हैं। बट एक लोअर एंड की और एक अच्छी गेम जैसे GTA 5 बहुत सारे लोग खेलते हैं, वो आप इजीली इसके ऊपर खेल सकते हैं। अच्छा, अब बात करते हैं केसिंग की जी, बात करते हैं। लोग देख रहे होंगे वीडियो, केसिंग का नाम बताएं। और क्या मैं शशके देख रहा हूँ, फैंस हैं इसके अंदर, RGB फैंस, स्ट्रिप लगी हुई है, तो मतलब कमाल की केसिंग है। कौन सी केसिंग है? ये जो केस है राना साहब ये बहुत ही बजट केस है। ठीक है, इसमें आप देख रहे हैं आगे ना एक RGB स्ट्रिप भी आती है। ठीक है, और प्लस इसमें एक RGB फैन के साथ आता है। जब आप इसको आप कैमरा मैन अगर दिखा सके हमारा, जी बाद में इंशाल्लाह जरूर दिखाएंगे। जी, तो आप देख सकते हैं सर इसमें ना साइड पे अक्राइलिक है। ये साइड टेम्पर्ड नहीं है, ग्लास नहीं है, ये अक्राइलिक है। तो ये एक समवट बेटर व्यू आपको प्रोवाइड करता है। और मैं आपको इसको एक और मज़े की बात बताता चलूँ कि कल को अगर आपको लगता है कि यार मैं जो हूँ अपग्रेड कर सकता हूँ, ठीक है, आप इजीली इस केसिंग में आप अपना जो कंपोनेंट्स हैं वो इजीली आप लगा सकते हैं और इजीली अपग्रेडेबल है। इसमें इतनी गुंजाइश है कि इसमें आप जो है बड़ा प्रोसेसर लगा लें या बड़ा कूलर लगा लें, एयर कूलर लगा लें, तो इसमें आप आराम से सुकून से इसमें जो अपग्रेड भी इसके अंदर कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है, नहीं भी लग रही तो कर दो लाइक। यार क्या जाता है आपका, कुछ नहीं जाता है, टाइम तो लग ही रहा है, लाइक कर दो ऐसे करके।
कम से कम 1000 लाइक, कम से कम एटलीस्ट कर दो भाई। ये जो बिल्ड है ना, ये आपको बताता चलूं, ये सिर्फ और सिर्फ 85,000 की बिल्ड है टोटल सारे 85,000। अगर मैं कंपोनेंट्स की प्राइसेस आपसे पूछना चाहूँ तो आप कंपोनेंट्स की जरा प्राइसेस बताएं। वो मैं आपको बता सकता हूँ, जी, बट द थिंग इज कि वो उस तरह फिर आपको महंगा लगेगा, फिर आपको समझ में नहीं आएगी। बस हम आपको फिगर जो है आपका 85 होना चाहिए। आपको मैं हैसल फ्री करना चाह रहा हूँ इसमें, मतलब आपको जो है ना पूरा एक पैकेज आपको इस प्राइस में मिल जाएगा। और राना साहब आपके लिए हम एक लेकर आए हैं। अच्छा ऑफर है जी, हमारे व्यूअर्स के लिए ऑफर है। ये क्या है ये? अच्छा ये हेडफोन है कोई? हाँ जी, एरीज के हेडफोन है गाइस, रेड ड्रैगन एरियस हेडफोन है, गेमिंग हेडफोन है, ठीक है। जो हमारे शॉप पर आएगा राना साहब का नाम लेके, ठीक है, हम उसको RJ 500 आप मेंशन करेंगे चैनल, RJ 500 जरूर मेंशन कीजिएगा आप, ठीक है। और ये जो बिल खरीदेगा हमसे, हम उस पर आपको ये एक हेडफोन है फ्री ऑफ कॉस्ट देंगे हम गाइस। ये एक जस्ट काइंड ऑफ गिव अवे है आपको। अगर आप यहाँ से ये जो बिल है यहाँ से परचेज करते हैं तो आप ये प्यारे से जो हेडफोन है ना, क्योंकि क्वालिटी साउंड क्वालिटी भी अच्छी है, रीज के हैं, और तो मज़ा करें, शशके करें, आपको फ्री में मिलेगा। साथ इस बिल के साथ ये पैकेज फ्री में मिलेगा जी। जो हमने कवर की है बिल बेसिकली इंटेल के प्रोसेसर के साथ। अगर राइजन का मैं प्रोसेसर लगवाना चाहता हूँ, क्योंकि व्यूअर्स होते हैं वो कुछ राइजन के साथ जाते हैं, कुछ इंटेल के साथ। राइजन के साथ मुझे बताएं कितने की? बिल्कुल बिल्कुल राना साहब, राइजन भी जो है ना प्रोसेसर वो काफ़ी ज़्यादा इन है आजकल जी, और लोग वो भी खरीदते हैं क्योंकि वो मल्टीटास्किंग के लिए वन ऑफ द बेस्ट प्रोसेसर है माना जाता है। तो इसमें मैं अपने व्यूअर्स को बताता चलूँ जी। अच्छा, इसको ओब्वियसली मदरबोर्ड भी फिर आपने चेंज कर दिया? एग्जैक्टली, मदरबोर्ड भी चेंज होगा। इंटेल के साथ कोई और मदरबोर्ड था, अभी इसके साथ प्रोसेसर राइजन 52600X 52600X गाइस, ये प्रोसेसर है राइजन का। अगर आप इंटेल के साथ जाएंगे तो प्राइस आपको पता होंगी 85 तक बनेगी। राइजन का प्रोसेसर ये वाला यूज इसके साथ फिर ये मदरबोर्ड आ जाएगा B450M S2H मदरबोर्ड आ जाता है, क्योंकि इंटेल के अलग मदरबोर्ड होता है, राइजन के लिए अलग होता है। ऑब्वियसली कंपैटिबिलिटी इशू होते हैं, इसलिए उनके साथ जो मदरबोर्ड है वो डिफरेंट यूज किया जाता है। ये कौन सा मदरबोर्ड था आपने बताया अभी? ये गीगाबाइट का B450M S2H। ठीक हो गया। और क्योंकि ये चिप आती है राइजन की, तो उसके साथ कूलर नहीं आता, स्टॉक कूलर, तो हम इसके साथ आपको आफ्टर मार्केट स्टॉक कूलर देंगे जो कि RGB है, ठीक है। ये RGB शशके हैं तो बत्ती हैं ऐसे ही। तो राना साहब इसके साथ राइजन के साथ अगर आप जाते हैं सेम सारी चीज़ें सेम रहेंगी, सिर्फ प्रोसेसर और मदरबोर्ड और कूलर चेंज हो जाएगा आपका। तीन चीजें। तो ये आपका तकरीबन बिल्ड बनेगी 92,000 रुपीज़ की। 92,000 रुपीज़ की मिलेगी सेम, बाकी सब कुछ सेम रहेगा, और प्रोसेसर चेंज होगा और स्टॉक कूलर लगाएंगे और मदरबोर्ड आपका चेंज करेंगे। इंटेल के साथ 85,000 के राउंड अबाउट बनी थी, इसके साथ 95,000 के राउंड अबाउट ये बिल्ड बन जाएगी। अब देखें, अगर आप महीने बाद देखेंगे तो ऑब्वियसली प्राइसेस चेंज हो जाएंगी वीडियोस में। इनकी जो बाइंग होती है ऑब्वियसली वो चेंज हो जाती है, तो फिर प्राइसेस भी चेंज हो जाएंगी। बिल्कुल। तो कोशिश करें, अगर आपने बिल्ड बनानी है तो आप गेमर बनना चाहते हैं तो इनको देखें, आपके सामने खड़े हैं, राब्ता शाब्ता करें। नंबर बताएं जी अपना। नंबर है, आप नोट इंशाल्लाह डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर देंगे। जी ठीक है। वर्बली भी मैं आपको बता देता हूँ, 0321463922। गाइस नंबर इनका स्क्रीन पे चल रहा होगा, डिस्क्रिप्शन में भी होगा। इनसे आप किसी भी तरह का क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और शॉप का एड्रेस बता दें जी। हमारी बिल्कुल जी शॉप है ये लाहौर में जय फाइट्स है गुलबर्ग, वहाँ पर गुलबर्ग में हमारी बेसमेंट में 2nd नंबर शॉप है जय फाइट्स में गाइस इनकी शॉप है। और इस वक्त आपका दोस्त आपका RJ 500 उमैर भाई के साथ, प्यारे से भाई के साथ जा चाहता है। वीडियो देखना बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।